अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। मेरा माउस ख़राब हो गया कंप्यूटर का। तो अब इसमें प्रॉब्लम ये आ रही है कि मैं इसे यहाँ से क्लिक करता हूँ ना, देखें ये टिक की आवाज़ नहीं करता, और इसे यहाँ से क्लिक करता हूँ ये साउंड कर रहा है, और ये इसका जो लेफ़्ट क्लिक है वो काम नहीं कर रहा। तो अगर मैं दोनों हाथों से प्रेस करूँ, या तो फिर मुझे कंप्यूटर इस तरह यूज़ करना है जो मैं यूट्यूब के लिए वीडियोज़ एडिटिंग करता हूँ, तो या तो फिर मुझे इस तरह जो है वो वीडियो बनानी पड़ेगी। यूँ अगर कोई चीज़ मूव करके लेके जानी हो, जो कोई इमेज हो गई, कोई वीडियो हो गई, तो यूँ मुझे प्रेस करके यूँ ले जाना पड़ेगा, फिर यूँ लाना पड़ेगा। तो अब मैं देखता हूँ, खोलता हूँ ये सही होता है कि नहीं होता। खुल जा। अच्छा, इसका ये टेढ़ा हो गया, बल्कि ये तो टूट ही गया यार। ये तो सब कुछ टूट गया। तोड़ ही दूँ इसे? हाँ, इसका क्या मकसद है? अब वैसे भी टूट ही गया, इसे भी तोड़ दूँ? अब देखते हैं ये काम करता है कि नहीं। काम तो कर रहा है, ये भी काम कर रहा है। तो अब इसे बंद करते हैं और देखते हैं क्या होता है। वाओ, ये तो काम करने लग गया। क्या क्या दिमाग लड़ा है भाई। वाह, मज़ा आ गया। हाँ, क्या बात है। तो अगर आपका माउस ख़राब हो जाता है तो फिर ये दो चीज़ें आपने निकाल लेनी है इसमें से, ठीक है। अब ये अब किसी मकसद के लिए अंदर लगी हुई थी, ठीक है। अब मुझे नहीं पता ये क्या वर्क कर रही थी इसके अंदर, पर माउस सही से काम नहीं कर रहा था। तो मैं एडिटिंग कर रहा था, एक वीडियो बनाई थी चना चाट के ऊपर कि आप दही भल्ले खा सकते हो कि नहीं। तो वीडियो में एडिटिंग कर रहा था, तो इसने मुझे एडिट नहीं करने दिया, ठीक है, बहुत तंग कर रहा था। तो अब ये सही हो गया। तो अब मैं अपना काम शुरू करता हूँ। तो कोई भी काम आप दिल से करते हो तो वो हो जाता है, सही है।